इसलिए मैं किसी भी चीज़ पर यकीन नहीं करता। क्योंकि ये देखो, जब किसी मूवी में उल्टी की आवाज़ निकालनी होती है तो ये लोग पैकेट फूड का यूज़ करते हैं। भाई देखो, जब इनको किसी बड़ी वेल की आवाज़ निकालनी होती है तो ये लोग एक बड़े ड्रम का यूज़ करते हैं। हॉरर मूवीज़ में हड्डियों की कुचलने की आवाज़ जो निकाली जाती है तो वो पता है असलियत में शिमला मिर्च की आवाज़ होती है, जो कि इस तरीके से निकाली जाती है।